नाम बताओ। अनिरुद्ध मुखर्जी। अनिरुद्ध मुखर्जी। अनिरुद्ध मुखर्जी। किस स्कूल में पढ़ते हो? 1B। वो स्कूल का नाम बता दो। दिल्ली पब्लिक स्कूल। दिल्ली पब्लिक स्कूल। बहुत सुंदर। ऊँट पेकर बनाया। हाँ, तुम्हारा भी बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर। कुछ बोलना चाहते हो चित्र के बारे में, चिड़िया के बारे में कुछ बोलो। देखे हो कभी ऊँट पेकर को? नहीं देखे हो? अब बहुत कम ऊँट पेकर है पटना में। पहले था कि हम लोग बहुत छोटे थे ना, तो ऊँट पेकर दिखाई पड़ता था कठफोड़वा। अब तो बड़े बड़े बिल्डिंग बन गए हैं, पेड़ कम है, इस कारण से ऊँट पेकर दिखाई नहीं पड़ता है। पेड़ बहुत बड़े पेड़ में रहते हैं। हाँ, तभी उन लोग होल को आसानी से बना पाते हैं। अगर बड़ा से नहीं होते इतना बड़ा घोंसला बनाना होगा, क्योंकि उनका साइज जितना बड़ा होगा उतना बड़ा। पेड़ भी घट गए हैं ना, पेड़ घट गए हैं, हरे हरे खेत के घास के मैदान घट गए हैं। सब जगह अब वो उन लोग जंगल में जा रहे हैं। हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद। चिड़िया कहाँ बनाओगे तुम? वो तो हो गया बाहर ना। ये ना एक बहुत बहुत धन्यवाद। मैं रंजन कुमार, अमृत न्यूज़, पटना, बिहार। नमस्कार।